रब की शरीयत पढ़ो। अगर मैं मालदार हूँ और मेरी बीवी कहती मैंने अलग ठहरना है, तो मेरे ज़िम्मे उसको घर लेकर दूँ, उस अलग ज़िंदगी शुरू करूँ। मेरी बीवी के ज़िम्मे नहीं है मेरे माँ बाप की खिदमत, मेरी खिदमत करेगी, मेरे माँ बाप की नहीं। अगर मुझे इतनी सख्त नहीं तो मैं उसको किराए पर घर लेकर दूँ अगर वो चाहे। अगर इतनी नहीं तो फिर इन बच्चियों का वाजिब हक है कि घर में